आज पीकू जा रहा है एक नई जगह पर और उसके लिए ये कितना ज़्यादा एक्साइटेड है, देखिए। तो चलिए देखते हैं कि आज मेरा पीकू कहाँ जा रहा है। आज पीकू आया है ये अमरूद के छोटे छोटे बच्चे खाने। पीकू पीकू खाओ, पीकू अमरूद के बच्चों को खाओ, खाओ तो। आज तो ताज़ी ताज़ी हवा खा रहा है पीकू। पीकू शायद ये डर रहा है थोड़ा थोड़ा, क्योंकि ये बाहर जल्दी निकलता नहीं है। घर में तो बाहर ही रहता है, लेकिन ऐसे बाहर नहीं निकलता। ये देखो, ये खाओ, खाओ तो। पीकू पीकू कितना खुश लग रहा है ये। पीकू हाँ, वेरी गुड। खाओ खाओ खाओ।